हेलो फ्रेंड्स, आई एम डॉक्टर सौरभ। आज मैं फ्रेंड्स आपसे बातें करूंगा काली खांसी, यानी जिसे कि हुपिंग कफ भी कहा जाता है। ये काली खांसी क्या है, इसमें आपको क्या लक्षण देखने को मिलते हैं, कैसे आप अदर खांसियों से इसे अलग करेंगे, इसके क्या जांच कराने चाहिए, क्या मैनेजमेंट करने चाहिए और इसके बेहतरीन इलाज के बारे में आज बातें करेंगे। क्या है ये काली खांसी? यह एक इन्फेक्शियस डिजीज है जो कि एक खतरनाक बैक्टीरिया के कारण यह डेवलप होता है, जो कि एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है, वो है बोर्डिटेल्ला पर्टुसिस। बोर्डिटेल्ला पर्टुसिस एक बैक्टीरिया है जिसके कारण यह काली खांसी हुपिंग कफ प्रोड्यूस होता है। ये बैक्टीरिया क्या करते हैं, रेस्पिरेटरी के प्राइमरी ब्रोंकस और सेकेंडरी ब्रोंकस में सूजन प्रोड्यूस कराते हैं। सूजन प्रोड्यूस होने के कारण वहां पे इरिटेशन होता है और लगातार खांसियां होते हैं। इस खांसी में एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज आपको देखने को क्या मिलता है, जो कि पेकुलियर है। पेशेंट को एक वे एपिसोडिक खांसी होता है, लगातार कफ होते हैं। ऐसा लगता है कि वो कफ 1-2 मिनट तक लगातार बिना रुके होते रहते हैं। और इसमें पेकुलियर क्या मिलता है कि पेशेंट खांसते खांसते पेशेंट के खांसी से डॉग बार्किंग यानी कुत्ते की भौंकने जैसी आवाज उस खांसी से प्रोड्यूस होता है। इसलिए इसे हुपिंग कफ कहा जाता है। इस खांसी में, इस लगातार खांसी होने के कारण पेशेंट के फेस ब्लैक हो जाते हैं, पर्पल कलर के फेस हो जाते हैं। इसलिए इसे काली खांसी भी कहा जाता है। यह बच्चों के कंडीशंस में बहुत ज्यादा अटैक करता है। बड़ों में भी ऐसे कंडीशंस, इसके इन्फेक्शंस होते हैं, लेकिन मोस्ट कॉमन बच्चों में देखे जाते हैं। बातें करते हैं इसमें इसके क्या लक्षण देखने को आपको मिलेंगे। फर्स्ट जो लक्षण इसमें देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही पेकुलियर है, आप लोग अच्छे से ध्यान से समझेंगे, ध्यान से सुनेंगे और लास्ट तक वीडियो में बने रहेंगे, जिसमें आप देखेंगे कि इसके क्या बेहतरीन इलाज है, कैसे आप इसके लक्षण को समझ पाएंगे काली खांसी के। फर्स्ट लक्षण इसमें क्या होता है कि लगातार एक एपिसोडिक खांसी होती है और खांसी के साथ कुत्ते की भौंकने जैसी आवाज प्रोड्यूस होता है। दूसरा, पेशेंट खांसते खांसते बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है। खांसते खांसते उसके फेस ब्लैक पर्पल कलर के हो जाते हैं। कुछ पेशेंट्स में खांसी होने के साथ साथ पेशाब भी बाहर निकल जाता है। खांसते खांसते स्टूल भी पास कर जाता है। कुछ कुछ कंडीशंस में पेशेंट्स को उल्टियां भी होती है खांसते खांसते, क्योंकि बहुत प्रॉब्लम, बहुत प्रेशर लगा करके खांसी होना होता है, जिसके कारण स्टूल पास कर जाते हैं, यूरिन पास कर जाते हैं। चेस्ट पेन, पेशेंट बताते हैं छाती में दर्द हो रहा है, सांस लेने में तकलीफ होती है। पेशेंट बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं, साइकोलॉजिकली अपसेट हो जाते हैं। पेशेंट्स में आपको बुखार, फीवर भी देखने को मिलता है। पेशेंट्स को एपेटाइट लॉस हो जाते हैं, भूख नहीं लगते हैं पेशेंट को, और बहुत ज्यादा वीकनेस, लेथार्जीनेस, ऐसा लगता है बहुत कमजोर हो गए हैं। पेशेंट्स इतने परेशान हो जाते हैं। ये लक्षण आपको देखने को मिलते हैं बोर्डिटेल्ला पर्टुसिस के इन्फेक्शन में, यानी काली खांसी के लक्षण में ये आपको दिखाई देते हैं। अगर ऐसे लक्षण आपको दिखाई दे रहे हैं तो तुरंत आप डॉक्टर से मिलें, जरूर डॉक्टर से बात करें, आप नजरअंदाज ना करें, क्योंकि अगर आप एक नजरअंदाज करते हो तो बहुत सारा कॉम्प्लिकेशंस, बहुत सारे रेस्पिरेटरी डिजीज आपको प्रोड्यूस हो सकते हैं। आइए बात करते हैं कि इसमें क्या जांच कराने चाहिए, क्या इन्वेस्टिगेशन कराने चाहिए अगर ऐसा कंडीशंस देखने को मिल रहा हो तो। आप एक्सरे कराएं चेस्ट का। जो एक्सपेक्टोरेशन होता है, इसमें खांसी के साथ साथ वहां पे स्पूटम भी निकलता है, एक्सपेक्टोरेशन भी होता है।
तो आप उस स्पुटम का ग्राम स्टेन कराएं। कल्चर सेंसिटिविटी कराएं आप स्पुटम का। टीएलसी कराएं, टोटल ल्यूकोसाइट काउंट, ये आपको इंक्रीज मिलेगा। डीएलसी कराएं, वहां पे आपको न्यूट्रोफिलिया देखने को मिलेगा। आप ये टेस्ट करा करके आपको पता चल जाएंगे कि कौन से बैक्टीरिया का इन्फेक्शन है और जिसके कारण ये काली खांसी प्रोड्यूस हुआ है। ये जांच करा करके आपको पता चल जाएंगे। बातें करते हैं इसके मैनेजमेंट के बारे में कि क्या मैनेजमेंट, क्या बचाव करने चाहिए। अगर आपको ऐसे खांसी देखने को मिलता है तो आप एंटीबैक्टीरियल मेडिसिन यूज करें, एंटीबायोटिक यूज करें। कोल्ड वाटर को आप अवॉइड करें, ठंडे पानी का यूज नहीं करें, आप गर्म पानी का यूज करें। जो वैक्सीनेटेड नहीं हुए हो बच्चों, उसे पर्टुसिन का वैक्सीन दिलवाएं। ये वैसे बच्चे में भी अटैक करते हैं जिसके इम्यूनिटी वीक होते हैं, जो वैक्सीनेटेड नहीं होते, जिसे कि वैक्सीन नहीं लगा होता है, उस कंडीशंस में भी ये अटैक करते हैं। ये मैनेजमेंट आप कर सकते हैं। आपको अगर बहुत ज्यादा खांसी हो रहा है तो आप चेस्ट मसाज थोड़ा सा करें, थोड़ा सा ऑक्सीजन आने दें, वेंटिलेटेड रूम में रखें जहां पे कि अच्छे से हवा का आना जाना हो रहा हो। आप ऐसे इससे बचाव कर सकते हैं, आप ऐसे मैनेजमेंट करें। बातें करते हैं इसके बेहतरीन इलाज यानी कि बेस्ट ट्रीटमेंट के बारे में। कुछ बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन फॉर ट्रीटेड द काली खांसी कहें या हुपिंग कफ। फर्स्ट मेडिसिन है बेलाडोना, पर्टुसिन, ब्रेनिया, ड्रोसेरा, एकोनाइट, एपिकाक, ये बेस्ट मेडिसिन है फॉर ट्रीटेड द हुपिंग कफ। आशा करता हूं फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आए होंगे। देन इसे लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स।